तो दोस्तों फाइनली आ चुके हैं मालेश्वर महादेव का। यहाँ पे मंदिर है और एक झरना है, जस्ट उसके सामने हम यहाँ खड़े हैं। गाड़ियों की पार्किंग है यहाँ पे, देखिए काफ़ी सारे भक्त यहाँ पे आए हुए हैं और बारिश हो रही है। अभी बारिश का मौसम है, इस वजह से झरना भी चालू है यहाँ पे। और ये एक छोटी सी मार्केट है, बच्चों के खिलौने वगैरह यहाँ पे बेचते हैं और कुछ खाने पीने की यहाँ पे दुकानें लगी हुई हैं। सबसे बड़ी बात है यहाँ पे कढ़ी कचौरी मिलती है, बहुत ही शानदार लगती है। जब भी आप यहाँ पे आएँ ज़रूर खाना उनको। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो यहाँ से रास्ता जा रहा है मालेश्वर महादेव का टेम्पल आप देख रहे हैं, और उधर सामने पहाड़ से गिरता हुआ झरना भी आपको दिखाई दे गया होगा। बहुत ही अभी सुकून का बिल्कुल आपको आनंद की अनुभूति यहाँ पे होने वाली है, क्योंकि बारिश का मौसम हो रहा है और बारिश के मौसम की वजह से यहाँ पे झरना जो है अभी चालू है। बहुत भक्त यहाँ पे स्नान करने के लिए मालेश्वर महादेव यहाँ पे आते हैं। तो अभी अगर आप आते हैं बारिश के मौसम में तो आपको बहुत ही मज़ा यहाँ पे आने वाला है पूरा पूरा। इस साइड में पूरे मंदिर बने हैं, छोटे छोटे काफ़ी मंदिर बने हुए हैं झरने के बगल में भी। और ये मालेश्वर महादेव का जो मेन मंदिर है पुराने वाला, वो देख रहे हैं आप, और उसके जस्ट बगल में यहाँ पे झरना। और बहुत सारे श्रद्धालु यहाँ झरने में अभी स्नान भी कर रहे हैं इस वक्त। काफ़ी सुविधा यहाँ पे है, बहुत सारे यहाँ पे रेलिंग वगैरह लगा के इस प्रकार से किया गया है कि झरने से कोई आदमी नीचे ना गिर पाए। देख सकते हैं आप, यहाँ रेलिंग लगा रखी है और ये कुंड सा बना है, इसके अंदर आदमी नहाते हैं। और ऊपर पानी, पहाड़ की चोटी पर से पानी जो है यहाँ पे नीचे आता है, बहुत स्पीड से पानी यहाँ पे आता है। और अभी हम जब वीडियो शूट कर रहे हैं यहाँ पे तब भी बारिश हो रही थी। यहाँ पे बारिश का पूरा मौसम है और बरसात के मौसम में झरना और भी तेज़ हो जाता है, काफ़ी स्पीड से ऊपर से पानी नीचे आता है। ये पानी यहाँ से बहता हुआ झरने के द्वारा दूर उधर पहाड़ों की तरफ निकल जाता है। बिल्कुल झरने के ऊपर से आपको अभी ये सीन दिखा रहे हैं, देख सकते हैं आप मालेश्वर महादेव के दोनों तरफ नहीं बल्कि ये कहूँ कि 3 तरफ पहाड़ है और एक तरफ रास्ता है। तो उन तीनों पहाड़ों का मिलके ऊपर से पानी जो है बड़ी स्पीड से आता है और झरने का रूप नीचे ले लेता है। ये देखिए आप, बड़े बड़े पत्थर हैं और काफ़ी पेड़ भी खड़े हुए हैं, क्योंकि अरावली पर्वत मालाएँ जो हैं उनके अंदर काफ़ी पेड़ हैं, हरा भरा ये पर्वत होता है। तो अरावली पर्वत के हम काफ़ी सारे वीडियो यहाँ पे अपलोड कर चुके हैं, ऐसा नहीं है। सरिस्का भी जो है अरावली पर्वत में ही आता है। और बहुत भक्तों की यहाँ पे भीड़ लगी हुई है, सब नहाने के इंतज़ार में है। कोई यहाँ पे नहीं नहा रहे तो वो खड़े होके यहाँ पे देख रहे हैं। और नीचे आप देख सकते हैं, ऊपर भी काफ़ी, छत के ऊपर भी बहुत से श्रद्धालु यहाँ पे खड़े हैं जो देख रहे हैं। बहुत ही शानदार यहाँ पे आज नज़ारा है। हम बिल्कुल सही समय पे आए हैं जो यहाँ पे वीडियो अभी शूट कर रहे हैं। बहुत सारे श्रद्धालु हमें यहाँ पे मिले। ये बिल्कुल झरने के पास का सीन आपको दिखा रहा हूँ, बिल्कुल एकदम नज़दीक आ गया था मैं यहाँ पे। और चारों तरफ पानी पानी है। बारिश भी अगर आपको नज़र आ रही होगी तो बूंदें गिरती हुई दिखाई दे रही होंगी। बिल्कुल बारिश यहाँ पे हो रही है और बारिश में आप झरने की स्पीड देख सकते हैं यहाँ पे, कितनी तेज़ गति से यहाँ पे पानी बह रहा है। बिल्कुल झरने के साथ में आके मैं यहाँ पे वीडियो शूट करने लग रहा हूँ। बहुत ही शानदार नज़ारा है और बहुत लोग यहाँ मज़े ले लेके नहा रहे हैं, ऊपर से कूदते हैं इस कुंड के अंदर। और बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे
एक अच्छा खासा जो नज़ारा बनता है देखने को, वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। पानी बिल्कुल कल कल करता हुआ नीचे बह के यहाँ से जाता है और आगे वो जो फ्लाईओवर सा आप देख रहे हैं उसके नीचे से निकलता हुआ बिल्कुल दूर, इस गांव से दूर निकल जाता है ये पानी आगे, और एक छोटे नाले का रूप लेके आगे खेतों के अंदर चला जाता है। अगर आप यहाँ पे घूमना चाहते हैं तो मालेश्वर महादेव आप अभी जाएं, बरसात के मौसम में तो बहुत ही बढ़िया आपको नज़ारा देखने को मिलेगा, क्योंकि बरसात के मौसम में झरना भी चालू होता है और मंदिर में भी बहुत सारे श्रद्धालु यहाँ पे आते हैं। भीड़ होने की वजह ये भी होती है कि मंदिर में दर्शन भी हो जाते हैं और साथ में झरना चालू है, तो झरने की वजह से वहाँ पे स्नान वगैरह भी हो जाता है। इस वजह से यहाँ पे इस मौसम में जाना सबसे फ़ायदेमंद होता है। ठीक है, टेस्टेड है। आगे हैं पार्किंग की तरफ दोस्तों, और अभी जाएंगे गाड़ी की तरफ और गाड़ी लेके निकलेंगे एक नई मंजिल की ओर, एक और नए मंदिर की ओर, जहाँ पे वीडियो शूट करके आपको वहाँ के दर्शन करा सकें। तो ये वीडियो कैसा लगा आपको और हमारे वीडियो की क्वालिटी कैसी लगती है, सब कुछ हमें कमेंट करके फटाफट बताइएगा दोस्तों। और इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए, और नए हैं अगर आप लोकल जर्नी चैनल पर तो हमारे परिवार से अभी जुड़ने के लिए सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबा दीजिए।